because we are selling more to US. Okay, and FIIS, most important. The reason of this market fall is FIIS. Okay, foreign institution investor. ये क्यों इम्पोर्टेंट है? पहली बात तो ये घबराने की बात है ही नहीं। FIIS इन्वेस्ट कहाँ पे करता है? वो बहुत बड़ी संस्था है। इट इज द ग्रुप ऑफ यूनियन। वो इतनी बड़ी है कि वो आप वो कंट्री का अर्थतंत्र हिला सकती है, इतनी बड़ी है। वो वही कंट्री में इन्वेस्ट करेगी जिस कंपनी में उनको पोटेंशियल दिखता है। ओके, इवन चाइना में भी उतना वो FIIS वो इन्वेस्ट नहीं करती है जितना इंडिया में करती है। पर क्या हुआ कि यूएस इंस्टेबिलिटी वजह से इंडिया में उन्होंने विड्रॉ कर दिया प्रॉफिट बुक करके, इसलिए हमारा पूरा मार्केट डाउन हो गया। वो रिकवर करने के लिए थोड़ा बहुत समथिंग 3 से 4 महीना लगेगा ही लगेगा, उससे कोई छुटकारा नहीं है। ओके, और सबसे इंपॉर्टेंट द वर्ल्ड स्नीज एंड वी कैच कोल्ड। इंडियन मार्केट ऐसा है, ये कोट तो मैंने देखा यहाँ पे। ओके, द वर्ल्ड स्नीज व्हेन इंडिया कैच कोल्ड। ओके, मतलब जब दुनिया छींकती है तो इंडिया को कोल्ड पकड़ लेती है, उन इंडिया को सर्दी हो जाती है। ये बात भी सही है, कुछ भी कहीं पे हो रहा है, कहीं पे भी वर्ल्ड मतलब वो एक रीजन वो भी है कि ये इजराइल और फिलिस्तीन का वॉर हो रहा है। दूसरी बात तो रशिया यूक्रेन का भी वॉर हो रहा है। वो वहां पे लड़ रहा है, मार्केट हमारा गिर रहा है, वो मुझे कुछ पता नहीं चल